चंडीगढ़ की सबसे बड़ी मोबाइल मार्केट है सेक्टर 22 और यहाँ पर एक जेन्युइन रिपेयर शॉप है जहाँ से आप आईफोन, एंड्रॉयड और मैकबुक रिपेयर करवा सकते हो, वो भी कम प्राइस में। यहाँ एंड्रॉयड फ़ोन की स्क्रीन आप सिर्फ 600 रुपये में बदलवा सकते हो और यहाँ एप्पल प्रोडक्ट्स का हर पार्ट 100% ओरिजिनल रिप्लेसमेंट होगा। यहाँ हर डिवाइस की बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है क्योंकि इनके पास है चिप लेवल एक्सपर्ट्स टीम जो देती है बेस्ट रिजल्ट्स। यहाँ सॉफ्टवेयर और कंट्री अनलॉकिंग भी करवा सकते हो। अगर आप पहले कहीं भी मोबाइल रिपेयर सर्विस से डिसअपॉइंट हुए हो तो एक बार ज़रूर विजिट कीजिए आई रिपेयर चंडीगढ़, क्योंकि यहाँ मिलेगी आपको फास्ट, रिलेबल और गारंटीड मोबाइल रिपेयर सर्विस। लोकेशन है आई रिपेयर, SCO 1030 31, शिवाजी होलसेल मार्केट, फर्स्ट फ्लोर, सेक्टर 22, चंडीगढ़।